आजकल लोग घंटों ईयरबड्स लगाकर अपने कानों को डैमेज कर रहे हैं। और अगर आपको भी जानना है कि आपके कान आपके उम्र के हिसाब से हेल्दी है या नहीं, तो आप इसे सुनो। तो अभी जो आपने सुना, इस साउंड को अलग अलग फ्रीक्वेंसी पे प्ले किया जा रहा था, क्योंकि ह्यूमंस के ईयर एज के साथ साथ कुछ फ्रीक्वेंसी के साउंड को इग्नोर कर देते हैं। और आपको साउंड के किस लेवल तक आवाज आई, कमेंट में जरूर बताना।